मेन लाइन से पानी घर में आता है, यहीं से सप्लाई स्टार्ट होती है। बेसिन के साथ टैप लगता है, कोल्ड और हॉट वाटर कंट्रोल यहीं होता है। यूज्ड पानी ड्रेन से निकलता है। ट्रैप स्मेल को अंदर आने से रोकता है। टैप खोलते ही पानी आता है। क्लीन वाटर घर में अवेलेबल है। हीट है, पानी है और घर रेडी है। अब यह स्पेस पूरा फंक्शनल है।